अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक नई अपडेट के साथ मैं इस वक्त मौजूद हूँ नेशनल स्टेडियम कराची में। और यहाँ पर जो है बड़े ज़ोरों शोर से काम जारी है। और ये काम किस लिए हो रहा है जी? चैम्पियंस ट्रॉफ़ी का इनकाद हो रहा है कराची में, और कराची के साथ दो शहरों में, और जिसकी वजह से स्टेडियम को वुसअत देने के लिए, यानी उसको एक्सटेंशन दी जा रही है। उसके अंदर जो है वो तरक्याती काम हो रहे हैं, और जो है वो कुछ नई बिल्डिंग्स बनाई जा रही हैं। तो यहाँ पर जो है वो इस वक्त टूट फूट चल रही है। तो आइए आपको दिखाते हैं कि किस तरह से यहाँ पर काम चल रहा है। दोस्तों, नेशनल स्टेडियम कराची की अपनी एक तारीख़ है। ये बड़ा तारीख़ी हैसियत रखने वाला एक क्रिकेट स्टेडियम है, और यहाँ पर जो है वो सचिन तेंदुलकर जैसे अजीम बैट्समैन जो हैं उन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ इसी स्टेडियम से किया। तो जी, अभी की अपडेट ये है कि नेशनल स्टेडियम कराची में जो है वो तरक्याती काम हो रहे हैं, क्योंकि चैम्पियंस ट्रॉफ़ी का इनकाद जो है वो पाकिस्तान में होने वाला है। तो इस वजह से जो है वो नेशनल स्टेडियम कराची को वुसअत दी जा रही है, और यहाँ पर जो है मुसलसल काम किया जा रहा है। 2-3 एनक्लोजर्स जो हैं वो उनको मुकम्मल तौर पर डिमोलिश कर दिया गया है। जहाँ पे पहले आपने देखा कि जी सीढ़ियाँ हुआ करती थी, सिमेंटेड बेंचेस हुआ करती थी बैठने के लिए, अब जी वो रिमूव कर दी गई हैं, और पूरे स्टेडियम में जो है वो एक जैसी चेयर्स का इस्तेमाल किया जाएगा तमाशाइयों के लिए। और ये 2 इनक्लोजर्स जो हैं यहाँ पर, इनको डिमोलिश करने के बाद मज़ीद यहाँ पर जो है वो कंस्ट्रक्शन की जाएगी। इसके साथ साथ जो है एक मैनुअल स्कोर बोर्ड हुआ करता था, जो कि स्टेडियम में बिल्कुल सामने की जानिब जो है वो एक बिल्डिंग हुआ करती थी जहाँ मैनुअल स्कोर बोर्ड हुआ करता था। उस बिल्डिंग को भी गिराया जाएगा, और वहाँ पर गालिबन जो है वो एक मीडिया बॉक्स आप कह लें वो बनाया जाएगा, या वहाँ पे जो है एक और बिल्डिंग बनाई जाएगी जहाँ पर मीडिया के बैठने का इंतज़ाम होगा। और उसके साथ साथ जो है वहाँ पर डिजिटल स्कोर बोर्ड भी जो है वो नस्ब किया जाएगा। इसके साथ साथ जो है ये जो इनक्लोजर्स हैं जहाँ पर काम हो रहा है, यहाँ अभी थोड़े अर्से पहले टेफ्लॉन की छत लगी थी, उस छत को रिमूव किया जा रहा है ताकि जो है यहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम हो सके। साथ साथ मैं आपको बता दूं, यहाँ पर एक डिजिटल स्कोर बोर्ड हुआ करता था जिसके पीछे बैठने वाले तमाशाई जो है वो मैच को नहीं देख पाते थे। तो अब इस स्कोर बोर्ड को यहाँ से रिमूव किया जाएगा, और इसको मरकज़ी बिल्डिंग जो अब बनेगी उसके ऊपर लगाया जाएगा। ये बिल्डिंग आप देख रहे हैं, ये वो बिल्डिंग थी जहाँ पर मैनुअल स्कोर बोर्ड हुआ करता था। अब यहाँ इस बिल्डिंग को डिमोलिश करके एक नई बिल्डिंग तामीर की जाएगी। तो जी, यहाँ पर ज़ोर शोर से चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के लिए काम जारी है। कराची के साथ साथ पाकिस्तान के 2 और शहरों में चैम्पियंस ट्रॉफ़ी के मैचेस का इनकाद होगा, जहाँ पर जो है वो तमाशाई इससे महसूस हो सकेंगे। तो इस एक्सपीरियंस को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए जो है यहाँ पर दिन और रात काम जारी है। 4-4, 5-5 मशीन्स यहाँ पर जो है वो काम कर रही हैं बेक वक्त। दर्जनों मज़दूर जो है वो दिखाई देते हैं यहाँ पर काम करते हुए। तो अनकरीब जो है वो उम्मीद ये की जाती है कि फ़रवरी में गालिबन जो है 2025 में चैम्पियंस ट्रॉफ़ी का इनकाद होने वाला है कराची के अंदर, कराची में और इसके साथ 2 शहरों में। और तो साथ साथ जो है वो ये सारा काम फ़रवरी 2025 तक जो है वो इसको मुकम्मल कर लिया जाएगा और इंशाल्लाह। और स्टेडियम जो है वो नेशनल स्टेडियम कराची अपनी एक नई लुक के साथ जो है वो आपको नज़र आएगा जब आप इंशाल्लाह स्टेडियम में मैचेस देखने के लिए जाएंगे। तो यहाँ पर जो है वो आपको एक डिफरेंट एक्सपीरियंस मिलेगा। वो जो सीमेंटेड बेंचेस हुआ करती थी उनकी जगह जो है वो अब प्लास्टिक की, अच्छे प्लास्टिक की वीआईपी चेयर्स जो है यहाँ पर नस्ब की जाएंगी। तो जी, ये थी थोड़ी सी अपडेट नेशनल स्टेडियम के हवाले से। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलूँगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।